ঘড়ির কাটায় তিনটে তিপ্পান্ন আর প্রচণ্ড গরম প্রচণ্ড গরমে তো হাঁটা যাচ্ছে না আর আমি এখন এগিয়ে চলেছি লিমডি শহরের দিকে লিমডি শহর মোটামুটি চব্বিশ কিলোমিটার বাকি আছে আর এই লিমডি শহরের যাওয়ার পথেই ইউপির এক জার্নালিস্টের এক্স জার্নালিস্টের সাথে সাক্ষাৎ হলো ওনার বিষয়টা ওনার মুখ থেকেই শুনে ইন্ডিযা ট্যুর উইদাউট মানি নোমাড রুপ ভারত যাত্রা জি পেলে আপকা পরিচয় দিজে मैं यूपी डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर का रहने वाला हूँ जी और ये हनुमान बाबा के एक ग्रामीण धामों की भारत यात्रा पर निकला है तो अभी मैंने राजस्थान क्रॉस किया है राजस्थान में छः धाम हो चुके हैं मेरे जी सातवां धाम आठवां धाम और नौवा धाम यानी तीन धाम जो है वो गुजरात में है अच्छा तो अभी मैं जामनगर जा रहा हूँ वो गुजरात का पहला धाम पड़ेगा और ओवरऑल सेवन्थ धाम पड़ेगा देन uh, मुझे ट्वेंटी फाइव स्टेट्स में जाना है और बाबा की दे देता हूँ अपना मैं फॉर्मर जर्नलिस्ट हूँ और चौदह साल में मैंने मीडिया में काम किया है मीडिया नेशनल मीडिया में की बात कर रहा हूँ मैं दरअसल तो वहाँ काम करते करते मैं इतना ज़्यादा मतलब ओवर हो गया था कि जो अभी मेरी फिजिक आपको दिखाई दे रही है कम से कम मैं डेढ़ महीने में पंद्रह किलो वजन कम कर चुका हूँ ये जो आपको साइड से पेट अभी बहुत कम दिखाई दे रहा होगा मेरा हो ना मेरा वगैरह ये कैसे कम से कम पाँच किलो वजन मैंने कम किया है तो इस यात्रा के पीछे दो ही जनता धार्मिक पहला था दूसरा था हेल्थ इश्यूज़ की बात तो हनुमान बाबा के क्या धामों की यात्रा मुझे करनी थी इसके अलावा हेल्थ थोड़ा सा मुझे क्योंकि ओवर वेट होने के कारण नीज़ वगैरह में एंकल्स वगैरह में बहुत पेन होता था तो मैंने साइकिल को इसलिए चुना क्योंकि दो ही ऐसी एक्सरसाइजेज होती हैं एक स्विमिंग और साइकिलिंग जिससे पूरी बॉडी टॉन होती है जो कहीं भी चर्बी हो अगर ये दोनों करेंगे तो आप पूरी बॉडी आपकी बिल्कुल बेटर रहने वाली है तो साइकिल को मैंने इसीलिए चुना और बाकी जो और ओवर वेट हैं अगर वो सलाह मतलब उनको एक छोटा सा सजेशन ये रहेगा कि अगर आप अपनी जो तो रूटीन लाइफ है उसमें अगर साइकिलिंग को इंक्लूड कर लेंगे तो आपके लिए हेल्थ वाइज बहुत बेटर रहने वाला है अच्छा तो इनका ये चैनल है ये नोमैड रूप रूप है ना रूप आज नोमैड रूप ये इनका जो चैनल है सभी सब को सबको फॉलो करना चाहिए मतलब बहुत ही अच्छा मैसेज दिया है उन्होंने तो उससे पहले जो व्यवस्था थी उनतीस से पहले की बात कर रहा हूँ बहुत अच्छी यहाँ तक कि अगर सपोज किसी ने वो पान मसाला खाया और रैपर फेंक दिया तो वो भी लोग उठा के जो सफाई कर्मचारी थे वर्कर थे वो रख रहे थे हाँ बहुत प्रॉपर अच्छी व्यवस्था थी लेकिन 29 के बाद में हालात जो बिगड़े हैं वो अभी तक नहीं संभले क्योंकि चारों तरफ आप गंदगी है क्राउड इतना ज़्यादा है और इसके पीछे कहीं ना कहीं जो जो लोग थे मतलब जो क्राउड मैनेजमेंट होना चाहिए था हाँ। वो प्रॉपर नहीं हुआ उम्मीद की ये थी कि दस से बारह करोड़ लोग आएंगे लोग थे पंद्रह सोलह करोड़ तो ट्वेंटी नाइन जैन को उसने सारा काम ख़राब कर दिया जो अभी तक वहाँ नहीं संभला है जो मगर मैं तो आ चुका लेकिन वहाँ लोग अभी भी बहुत सारे यूट्यूबर्स आती हैं वो बता रहे हैं कि अभी भी वही बहुत क्राउड है प्रयागराज के बाहर आठ आठ दस दस किलोमीटर लंबी लाइनें हैं वीकल्स की मेरा भाई तीन दिन पहले अभी गया है दस किलोमीटर को उसने दस रात दस घंटे में पार किया है फोर व्हीलर से इतना ज़्यादा क्राउड है अब तो वैसे तो जाना चाहिए लोगों को क्योंकि आस्था का सवाल है धार्मिक वो है लेकिन शुरुआत में जो तो लोग नहा लिए ट्वेंटी नाइन से पहले वो बहुत अच्छा था वहाँ सब कुछ बहुत प्रॉपर व्यवस्था थी ना खाने की दिक्कत थी ना रहने की दिक्कत थी किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं थी अब कंडीशन আমি এখন লিমডির দিকে এগিয়ে যাচ্ছি লিমডি মোটামুটি বাইশ কি চব্বিশ কিলোমিটার আছে আর পিছনে যে মন্দিরটা দাঁড়িয়েছিলাম ওখানে ওখানকারই এক পূজারি এই কাঁচা মটর বা চানা এটা দিয়েছেন আগে আগে ভাবতাম যে এটা কি মানে লোকজন কি খাচ্ছে তো পরে পরে না ঠিক আজকে খেয়ে জানতে পারলাম যে এটা কাঁচা মটর কাঁচা কাঁচা মটর শুটি খেলে যেরকম মিষ্টি মিষ্টি লাগে ঠিক সেরকমই এটা হলো কাঁচা চানা গাছ থেকে পেরে অনেকেই খায় তো প্রথমে জানতাম না তো আজকে মাতাজি দেওয়ার পর বুঝতে পারলাম যে এটা আমরা যে চানা খাই এটা চানারই কাঁচা ভাবটা আজকে আর বেশি কিলোমিটার হাঁটলাম না মোটামুটি কুড়ি একুশ কিলোমিটার হবে আর গুজরাট কানপাড়া এরিয়ায় বাবাজির আশ্রমেই আজকের আজকে বিশ্রাম নিলাম এবং আমার পদযাত্রা এখানেই শেষ হল